As you know, we already discussed chapter number 1. Now we are going to discuss about the chapter number 2, which was physical examination. This is very important chapter and it is very interesting chapter related to your course content, and we are following HEC course content. सबसे पहले हमारे पास इवैल्यूएशन आता है. इसमें हम क्या कर रहे होते हैं कि इवैल्यूएशन हमने पहले भी बताया है कि कंडक्टिंग फिजिकल एग्जामिनेशन करें, आप वाइटल सेंड करें, हेड टू टो एग्जामिनेशन हो रही होती है. ठीक है, आपने जो है वो एग्जामिन करना है पेशेंट को. ठीक है, कोई भी इमरजेंसी सिचुएशन में ये टीम वर्क होता है. फिजिकल एग्जामिनेशन आ रहा होता है. अब फिजिकल एग्जामिनेशन में ना आगे आपको मैं थोड़ा ओवरव्यू दे देती कि इसमें हम क्या क्या करेंगे. पाल्पेशन का जिक्र करेंगे, हम इसे इंस्पेक्शन का जिक्र करेंगे, पर्सिक्वेशन का जिक्र करेंगे और साथ ही साथ ऑसिलेशंस का जिक्र करेंगे, और ये डिटेल में करेंगे कि ये होती क्या और इसमें क्या क्या परफॉर्म होता है. देन उसके बाद ये देखिए फिजिकल एग्जामिनेशन में वही बातें, इंस्पेक्शन आ गई, पाल्पेशन, पर्सिक्वेशन एंड ऑसिलेशंस आ गई. तो ये फिजिकल एग्जामिनेशन में हम फॉलो कर रहे होते हैं. अब यहाँ पे क्या होता है कि आपने क्लोज एक्सट्रीमिटी की एग्जामिनेशन करनी होती है, आपने कोई डिफॉर्मिटी को करना होता है. इंस्पेक्शन हमारे पास क्या आती है कि लुक फॉर द अबर्शन, कॉन्ट्यूजन, वॉन्ड का हाई टेम्परेचर तो नहीं है, इम्पैक्ट फोर्सेस तो नहीं लगी, स्वेलिंग तो नहीं है, ब्लीडिंग तो नहीं हो रही. तो ये इंस्पेक्शन में करेंगे जहाँ पे हम देख रहे हैं कि ब्लीडिंग वगैरह तो नहीं है. दूसरी बात हमारे पास पाल्पेशन होती है. पाल्पेशन जो है फिजिकली टच करना है इंजर्ड एरिया को. इबनॉर्मल फाइंडिंग तो नहीं मिल रही वहाँ पे, आपको जॉइंट की रेपिटेशंस तो नहीं ज़्यादा मिल रही. ठीक है, पाल्पेशन में आप टेंडरनेस तो नहीं मिल रही, आपको पेन और टच के सिंपल्स आ रहे हैं, इन्फ्लेमेशन तो नहीं, 5 साइंस तो नहीं आ रहे, लॉस ऑफ फंक्शन, वार्म, रेडनेस, स्वेलिंग तो नहीं फील हो रही. ये सारी पाल्पेशन में. पर्सिक्वेशन कहती है कि हम टैपिंग कर रहे होते हैं, जो भी हमारे पास इंजर्ड एरिया होता है ना उसकी हम टैपिंग कर रहे होते हैं. ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है, थोरेसिक और एब्डोमेन इंजरी में सबसे ज़्यादा हो रहा होता है. अब क्या होता है कि जब हमारे पास हाई इम्पैक्ट फोर्सेस होती हैं ना, जैसे बॉक्सिंग होगी, रबगरी होगी, स्प्लीन और ब्लेडर जो होते हैं ना, ये इंटरनली डिब्लीड कर जाते हैं. तो इसके लिए हम जो होती है पर्सिक्वेशंस कर रहे होते हैं. पर्सिक्वेशन जो होती है फैटल होती है, 90% ये डेथ कॉज कर रही होती है. देन उसके बाद जो होती है वो हमारे पास क्या आ रही होती है, ऑसिकुलेशंस. ऑसिकुलेशंस होती है, ये क्या होती है कि लंग्स की साउंड को हेयर करना. अगर हम पर्सिक्यूशन की बात करें ना, इसमें ये भी हम कह सकते हैं कि हमने टैपिंग वगैरह करके इंजर्ड एरिया को किया, और थोरेसिक और एब्डोमेन की आती है, ये बात हमेशा याद रखने की है. ऑसिकुलेशन जो होती है स्टेथोस्कोप लगा के ना लंग की साउंड कर देते हैं, और ये गोल्डन आवर टाइम पीरियड होता है जहाँ पे इंजरी का हुआ और सर्जिकल ट्रीटमेंट आप दे रहे हो ना, ये गोल्डन टाइम पीरियड होता है. और गोल्डन टाइम पीरियड को ना सिर्फ 10 मिनट कहते हैं पेशेंट के लिए. वो 10 मिनट में आप पेशेंट की जान बचा भी सकते हो और उस पेशेंट की जान जा भी सकती है. अब इसमें पैरामेडिक का कंसर्ट होता है कि रैपिडली असेसमेंट, पैकेजिंग टू द पेशेंट हो. ऑन स्क्रीन जो होता है वो टाइम लेस देन 10 मिनट्स आ रहा होता है. अगर मैं ना ऑसिलेशंस की बात करूँ ना, तो हम क्या करते हैं कि हम कप शेप बनाते हैं हैंड का, और डिफरेंट लंग्स के लॉब पे डिफरेंट रीजन पे रख के टैप कर रहे होते हैं. हाथ को प्लेस किया और उस पर टैप कर रहे होते हैं. ठीक है, फिर स्टेथोस्कोप लगा के ना डिफरेंट ऑसिलेशंस जो होती हैं वो सुन रहे होते हैं. ठीक है, रेस्पिरेटरी पाथवे स्पेशलिस्ट जो होते हैं वो कर रहे होते हैं, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक के कर रहे होते हैं. ठीक है, पोजीशन मोस्टली इसमें ना साइड लाइन होती है, और हार्ट रेट देख रहे होते हैं, टेकिकार्डिया, बेरिकार्डिया तो नहीं. वन नॉर्मली जो एथलीट का होता है ना वो 60 होता है. ठीक है, उनकी कार्डिक आउटपुट एक नॉर्मल इंसान से ज़्यादा बेहतर. नॉर्मल पर्सन की कितनी होती है, 72 पर मिनट होती है ना, और एक एथलीट की 60 है. मतलब नॉर्मल इंसान से उसके आउटपुट ज़्यादा बेहतर है. हार्ट रेट किस तरह निकालते हैं, 220 को माइनस कर रहे थे एज से. जितनी आपकी एज है उसको माइनस करोगे तो आपका हार्ट रेट निकल आएगा. एस्थमा में जो होती है वो नॉर्मली 72 तक जा रही होती है. ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है कि जब कोई भी क्रॉनिक हार्ट डिजीज़ होती है तो 60 इज़ नॉट नॉर्मल. जो भी क्रॉनिक हार्ट डिजीज़ है तो वो 60 में हम नॉर्मल नहीं कर रहे होते. ठीक है, एक नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए, क्योंकि उसकी 72 है. तो ब्लड प्रेशर मेजर कर रहे थे, और आपको पता है मेल में जो होता है 120 to 80 होता है, और फीमेल में 120 to 70 होता है. और यही हम जितना भी लेते हैं ना एथलीट में 10% इससे लेस ले रहे होते हैं. पल्स रेट को कर रहे थे जो 60 आ रही होती है, 100 पर मिनट आ रही होती है. ठीक है, और अगर पेशेंट जो होता है मतलब एथलीट की बात करें तो अगर वो उसकी जो है वो 90 से कम हो रही है, ठीक है, तो डेंजरस साइन दे रहा होता है पल्स रेट. तो उसमें हम क्या कह रहे होते हैं कि उसको शैलो ब्रीथिंग करें. ठीक है, अब ये आगे हमारे पास सारी गोल्डन आवर्स की बात हमने कर ली. सीन ऑफ असेसमेंट एंड सेफ्टी. देखो सीन ऑफ असेसमेंट में ये होता है कि ये नॉर्मल बंदे का जो होगा ये फोकस होगा, लेकिन आपने क्या करना है, टर्नल विजन रखनी है. टर्नल विजन आपने ये भी देखना है कि यहाँ पे ट्री भी पड़ी हुई है, आदमी भी गुजर रहे हैं, कार भी आ रही है. आपने ये नहीं कि सिर्फ उस पेशेंट की तरफ ही तवज्जो रखनी है, एथलीट की तरफ ही स्पेसिफिक रखनी है.
अब बॉडी सब्सटेंसेस, लोकेशन एंड प्रिकॉशंस आ रही है। प्रोटेक्शन करना होता है हमने। अब डिजीज़ के हेपेटाइटिस, HIV इंपॉर्टेंट कंसीडर होती है जब भी हम पेशेंट को ट्रीट कर रहे थे ना। अब ये तो नहीं कि हमने उससे खुद बीमारी लगा लेनी है, हमने खुद एहतियाती तदाबीर नहीं कि हेपेटाइटिस भी होगा, HIV हो गया, ठीक है। हैंड वॉशिंग करें, इफेक्टिवली प्रिवेंट करती है ट्रांसमिशन ऑफ डिजीज़। सोप और वाटर का यूज़ करें। अब यहाँ पे वाइडली फोकस के बाद एक और उन्होंने बात लिखी है कि आप ग्लव्स यूज़ करते हैं और लेग्जिव के होते हैं। आपको पता है हेपेटाइटिस और HIV से ना वो बचा रहे होते हैं, लेग्जिव के होता है। और जब आप वो ग्लव्स पहनते हैं ना हॉस्पिटल में, तो उसके बाद आपको अपने हाथों पे पाउडरी सा फील हो रहा होता है, ठीक है। तो वो यही होता है कि वो आपको कोई भी वायरल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल या कुछ भी इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं। तो उसको भी डिस्पोज ऑफ अच्छे से करें, ठीक है। फिर सोप और वाटर से हाथ धोएं। एक्सेसरी, हम अक्सर बात क्या करते हैं, जब हाथ धो रहे होते हैं, जब भी मेडिकल स्टाफ में काम कर रहे होंगे, तो हम अपनी रिंग्स और वॉच उतार दें, जबकि ऐसा नहीं है, वो भी इन्फेक्टेड है, उनको भी वॉश करें, ठीक है। और बॉडी फ्लूइड को करें, मतलब बॉडी पे अगर कोई भी स्टेन वगैरह है तो गाउन पे लगा उसे रिमूव करें, ठीक है। प्राइमरी सर्वे जो होता है ना, उसमें हम SABCDE परफॉर्म कर रहे होते हैं। ऐसे अब बताया सेफ्टी, A से एयरवे, B से ब्रीथिंग, C से सर्कुलेशन, D से डिसेबिलिटी या डिसलोकेशन, E से एरिथमिया। और प्राइमरी सर्वे में आता है। सेकेंडरी सर्वे में हम लेंस और प्यूपल को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करके देख रहे होते हैं। ये प्रिकॉशंस बता दी, लेटेक्स ग्लव बता दिए, ये विनाइल ग्लव्स को मैंडेटरी बता दिया मैंने आपको। आई गॉगल्स, गाउन्स पहने, मास्क पहने फ्रीक्वेंटली, ठीक है। देन उसके बाद ये कंट्रोल ब्लीडिंग वगैरह ग्लव्स में हो जाती है। मास्क में क्या क्या फ़ायदे होते हैं, IV किस तरह स्टार्ट होते हैं, वाइटल साइन क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें आ गई। अब सर्वे की टाइप आ जाती है। तो मैंने पहले बताया प्राइमरी सर्वे और सेकेंडरी। प्राइमरी सर्वे में बताया एयर, ब्रीथिंग, सर्कुलेशन, न्यूरोलॉजिकल, वही ABCDE तक कर लिया। और सेकेंडरी में हेड टू टू एग्जामिनेशन आ गई। प्राइमरी सर्वे जो होता है रैपिडेटली हमारे पास SS हो रहा होता है, अभी बताया ABC होता है, लोड और गो की तरह होता है, क्लासीफाई कर रहे होते हैं। तो ये सारी चीज़ें अभी सब कुछ मैंने बता दी, ठीक है। एयरवे और सर्वाइकल को भी आपने कर दिया कि एयरवे पेकेंट, अनकॉन्शियस तो नहीं है, गर्लिंग और स्टेरॉइड तो नहीं आ रहे। ब्रीथिंग चेक कर दी कि चेस्ट में चेस्ट पेन तो नहीं हो रही, कलर म्यूकस का ठीक है, रेस्पिरेटरी रेट 8 और ग्रेटर तो नहीं, साइनोसिस ब्लूइश तो नहीं हो रही, सर्कुलेशन येलोइश तो नहीं हो रही, फास्ट फ्लो तो नहीं हो रही, ठीक है, कैपिलरी रीफिल हो रही, कैरोटिड पल्स तो नहीं आती है, डिसेबिलिटी, डिफिब्रिलेशन जो होती है न्यूरोलॉजिकल होती है। यहाँ पे कहते हैं ट्रीट को हम सफिशेंटली प्राइमरी सर्वे की तरह होता है कि कोई डिसेबिलिटी तो नहीं या कार्डिक अरेस्ट तो नहीं आ रहा, एक्सटर्नल फिब्रिलेटर्स जो होते हैं वो यूज़ कर रहे थे। एक्सपोजर में हम क्लोज को रिमूव करके देख रहे होते हैं कि कोई ऐसी चीज़ तो नहीं आगे कि बॉडी वगैरह के साथ लग गई हो कि यहाँ हमें नज़र ना आ रही हो, एक्सपोज करके हम देख रहे थे। सेकेंडरी सर्वे जो होता है वो आपको पता है हेड टू टो रूल होता है, जो हमने शुरू में ही डिस्कस कर लिया, वो सारा प्यूपल को चेक कर रहे होते हैं। PRRLA मतलब P से प्यूपल, E से इक्वल है, राउंडेड है, रेक्टिव तो नहीं, लाइट को एकोमोडेट कर रहा है। तो pupil move in a conjunction with each other and this is a proper direction based upon a stimulus. Follow my finger, इस तरह जो होता है ना pupil की एग्जामिनेशन में हम कहते हैं कि मेरी फिंगर को फॉलो करो, डिफरेंट है। pupil should move simultaneous smoothly follow the finger. पालपेट किया, ठीक है, कोई सर्वाइकल सुपाइन का तो नहीं मसला, ट्रेकिया मिड लाइन में है, क्वाड्रेंट एब्डोमेन का तो नहीं मसला, पेन और रिजिडिटी तो नहीं आ रही, ऑसिलेटेड लंग साउंड तो नहीं आ रही, कंप्रेशन तो नहीं हो रही, इली क्रस्ट पे पल्स को चेक करें, 1 मीटर लेस तो नहीं आ रही, ठीक है। और फिर उसके बाद एथलीट के वाइटल साइंस चेक करें, प्यूबर्टी में पल्स रेट कर रहे होते हैं, टेके बेरिकार्डी सुप्रावेंट्रिकल, ब्लड प्रेशर को मेजर करें, SAB कर रहे होते हैं, और हाइपरटेंशन तो नहीं है हमारे पास, रेस्पिरेटरी रेट को कर रहे थे, टेके कार्डिया, बेरिकार्डिया, नीजल, इंटरकॉस्टल, लिप ब्रीदिंग तो नहीं हो रही, स्टेनोक्लीडो मसल, अपराइट पोस्चर तो नहीं है, टेम्परेचर को चेक कर रहे होते हैं सिंपल और क्विक टास्क के जरिए, पल्स का ऑक्सीमीट्री लगा रहे होते हैं, 99 जो होते हैं इंफ्रारेड लाइट में एट 99 नैनोमीटर, डीऑक्सीनेटेड आ रहा होता है और सुपाइन में आ रहा होता है। इस तरह का पल्स ऑक्सीमीटर होता है। और आपने ना अगर ICU में गए हो तो पल्स ऑक्सीमीट्री बहुत अच्छा लगा होता है वहाँ पे। पेन को सेस कर रहे होते हैं, पेन का स्केल आपको पता है PRC जो होता है वो हमारे पास पेन रेटिंग स्केल होता है, उसमें हम देख रहे थे नो पेन, माइल्ड पेन तो नहीं आ रही, मॉडरेट तो नहीं आ रही, या सवेयर पेन तो नहीं पेशेंट को फील हो रही, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने असेस कर ली है, ठीक है। और सेकेंडरी में हेड टू टो एग्जामिनेशन भी कर लिया। दिस इज़ ऑल अबाउट फ्रॉम माई साइड।